नोएडा के मार्वल स्टूडियो में 14वें ग्लोबल फिल्म फेस्टिवल के पहले दिन के दूसरे सत्र की शुरुआत गणेश वंदना के साथ दीप प्रज्वलित करके की गई। ICMAI के प्रेसिडेंट एवं मार्वल स्टूडियो के संस्थापक डॉक्टर संदीप मार्वा ने कहा कि 145 से अधिक देशों के साथ हम फिल्म के माध्यम से अपने सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करने की दिशा में कार्य कर रहे हैं। पूरी दुनिया में लगभग 20,000 स्टूडेंट्स को प्रशिक्षित कर चुके हैं और मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि आफ्ट भारत की पहली फिल्म यूनिवर्सिटी है जो देश विदेश में खूब नाम कमा रही है और हर दिन अपनी नई छाप छोड़ रही है। Noida Film City and turning into a hub for films, television and media. We are very happy that so far we have been able to attract 3 million people to Noida Film City in last 30 years. 30 lakh log hum log yahan tak lekar aa chuke hain puri duniya se. Yes. And I'm happy that we have been able to complete our desire of giving best of the training possible in this medium. 20,000 students, they have been trained in 14 different discipline departments or schools, you can say that, which are now running under AAFD. The best part is that this institution has given largest number of celebrities to India. इस कार्यक्रम में अभिनेत्री डेजी शाह, जनरल सेक्रेटरी ऑफ फिल्म फेडरेशन ऑफ इंडिया सुप्रन सेन, डायरेक्टर जयंत गिलाटर, एम्बेसडर ऑफ द रिपब्लिक ऑफ उज्बेकिस्तान महामहिम अखातोव दिलशोद, एम्बेसडर ऑफ बेलारूस महामहिम आंद्रे रिवस्की, एम्बेसडर ऑफ तजाकिस्तान महामहिम लुकमन बोबो कालोजोडा, एम्बेसडर ऑफ बोस्निया एंड हर्जेगोविना महामहिम मोहम्मद सेंजे, हाई कमिश्नर ऑफ फिजी कमलेश शशि प्रकाश, कौंसुल जनरल ऑफ द रिपब्लिक यूनियन ऑफ कॉमरोस कमांडर के एल गंजू, एम्बेसडर ऑफ किर्गिस्तान महामहिम असीन इजाइव, एम्बेसडर ऑफ कजाकिस्तान महामहिम नूरलान जायगस बाइव और प्रेसिडेंट ऑफ फिल्म फेडरेशन ऑफ इंडिया के TP अग्रवाल शामिल रहे। मोहित, संदीप सर ने इतना कुछ कहा, all I would like to say is that you guys are in the best hands possible, and all the best to everybody. One thing that I have learned in my life is, I hope you guys apply it to yours also. हमने सुना है बहुत जगह पे के कहते हैं कि you know it's you're not supposed to be jack of all but master of one. I personally believe be a jack of all and become master of all through the entire process. Good morning, Marvel Studios. Mr. T.P. Agarwal, who is the guest of this morning. Mr. Sandeep Marwa ji, other dignitaries on the dais, His Excellencies, ladies and gentlemen, students, and the delegates coming from all parts of the country. I thank Sandeep ji for bestowing me this honor to speak at this august gathering and giving me the golden opportunity to share the dais with some of the luminaries of the entertainment world. I also express my sincere gratitude to Sri Ashok Tyagi, who has always been kind enough to give me such honor. One feels more delighted when something of high stature happens in your own house, and whenever I come here, I feel home away from home. इस कार्यक्रम में महात्मा गांधी फोरम पोस्टर रिलीज किया गया जो महात्मा गांधी के विचारधारा पर आधारित था। ICMAI के प्रेसिडेंट एवं मार्वल स्टूडियो के संस्थापक डॉक्टर संदीप मार्वा के ऊपर लिखी एक किताब भी रिलीज की गई। फेस्टिवल डायरेक्टर अशोक त्यागी ने प्रेसिडेंट ऑफ फिल्म फेडरेशन ऑफ इंडिया TP अग्रवाल को हिंदी सिनेमा रत्न से सम्मानित किया। अभिनेत्री डेजी शाह को हिंदी सिनेमा गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया। अंत में आई थिंक दिस इज वन ऑफ द बेस्ट एंड डॉक्टर मरवा इज बीइंग वंडरफुली गुड
और वो ई वर्क सो हार्ड ऑन एवरी एक्सपेक्ट फंक्शन है फंक्शन के अंदर भी लुक आफ्टर एवरीथिंग कि माइक क्या ठीक है उधर ठीक है ऑल द थिंग्स आर गुड मतलब ही इज अ वंडरफुली गुड मैन एंड आई एम रियली प्राउड दैट ही गॉट सो मेनी स्टूडेंट्स एंड ऑल द स्टूडेंट्स दे आर डूइंग वेरी नाइसली इन बॉम्बे He was being the president of FIMPA and being the president of FMI. I always get the students from this issue over. And they are doing well. And Marwa is doing a very nice job. And this film festival will be one of the very big. And it's always a big success. The team will be coming. It's not easy job. Sorry. Sir, I want to say about the 14th Global Film Festival. That I have come here second time. My last film was Chalk and Duster. उस वक्त मैं यहाँ आया था मेरी फिल्म को लेकर और कोइंसिडेंटली मेरी जो अभी लास्ट रिलीज फिल्म है गुजरात 11 वो स्पोर्ट्स के ऊपर है और उस फिल्म को यहाँ पे स्क्रीनिंग किया जा रहा है तो उस फिल्म की वजह से मैं यहाँ आया हूँ और मारवा जी जैसे स्टूडियो में इज़ अ फाउंडर इज़ अ मेंटर इज़ अ प्रिंसिपल तो मेरी दोनों फिल्में स्टूडेंट्स और टीचर्स के ऊपर थी तो कोइंसिडेंटली मुझे ये फिल्म के लिए भी यहाँ बुलाया गया है एंड आई एम वेरी हैप्पी कि इतने बड़े पैमाने पर ये फिल्म फेस्टिवल हो रहा है और हर साल होता है बहुत खुश है हम यहाँ आ कर के बहुत आनंद आया बहुत कुछ देखने को मिला जिस तरह से श्रीमान डॉक्टर संदीप मारवा जी के निगरानी में सारा अरेंजमेंट हुआ है आज ही नहीं आज तो हम 14th ग्लोबल फेस्टिवल फिल्म फेस्टिवल यहाँ पर मना रहे थे तो आप देख सकते हैं कितना काम पिछले सालों में भी हुआ है बहुत आनंद आया और जिस तरह से ये इंस्टीट्यूशन मारवा स्टूडियोज और साथ में जो पूरा जो सिनेमा स्कूल साथ साथ में फिल्मिंग स्कूल चल रहा है इतने सारे छात्र इतना सारा एनर्जी जो हमको देखने को मिला इससे मैं बहुत बहुत प्रभावित हूँ और यही आशा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपका जो स्टूडियो है वो बढ़े और केवल भारत में ही नहीं पूरा विश्व में नाम कमाएं और जो छात्र यहाँ पर अलग अलग ज्ञान पा रहे हैं आई एम वेरी सर्टन ये बहुत दूर जाएंगे और बहुत कुछ अचीव करेंगे अपने जीवन में और इसके लिए हमारा बेस्ट विशेस हमेशा रहेगी